ये मेरा पौधा अच्छा लगता है। देखिए कहाँ से निकल रहा है, कौन सा पौधा कहाँ से निकल रहा है। देखिए इसमें फल भी आ गया है। ये देखिए ब्लैक ब्लैक, ये छोटी मकई है, ब्लैक ब्लैक कलर की। इसको खाने से भी इसको बहुत फ़ायदा होता है, काफ़ी बीमारियाँ से ख़त्म होती हैं। तो ये अपने आप मेरे घर में निकल आते हैं सब जगह पे।